भाई साहब ये देख सकते हैं गजब का जुगाड़। ये फोटो पहले का है और ये है फोटो बाद का। इसमें अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये कैरियर पैकेज एसी में ट्रेन पैकेज एसी का ब्लूअर और मोटर लगाया हुआ है, ठीक है। और लगाने वाले की भाई तारीफ तो बनती है। बात ये नहीं कि मतलब सही है या गलत है, बात ये है कि भाई ने इस ब्लूअर और मोटर को फिक्स कर दिया और फिर बाद में हमने इसमें काम किया और इसको हमने बाद में फिक्स किया, जो कि आप देख पा रहे हैं। इसमें जो फर्क आपको दिख रहा होगा, पक्का ये जुगाड़ अपने किसी इंडियन या पाकिस्तानी भाई का किया हुआ है। और बाकी आप बता सकते हैं कमेंट में कि इसमें क्या क्या कंपैरिजन आपको दिख रहा है जो इसमें काम किया गया। बाकी तारीफ तो बनती भाई ने जो भी जैसे भी काम किया, इसमें फिक्स करना बहुत बहुत बड़ा जो टास्क था।